हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं मेरा नाम है आर्यन नायर और हमारे चैनल का नाम है आदि आर्यन 487 और आज हम खेलेंगे पेबैक 2। तो मेरी एग्ज़ाम आ गई थी, मैंने आपको बोला था, तो मैंने सोचा एग्ज़ाम के पहले थोड़ी मस्ती कर लेते हैं। तो आज हम पेबैक 2 का पार्ट 1 खेलेंगे। तेरा आपने देखा होगा तो पिक्चर भी देख लीजिए। कैंपेन क्रूक करते हैं। अरे क्या किया मैंने? हाँ, मुझे यही करना था। पेपर जीती। गेट टू द फिनिश फर्स्ट। ओके भैया, हम गेट टू द फिनिश फर्स्ट करेंगे। अबे पानी में धकेलो। एक तो गया, दूसरा भी गया, तीसरा नहीं जाना चाहिए। वो मैं ही होता। ये मैंने स्लिप खा के मैं आगे पहुंचा। अबे नहीं, पहुंच गया। क्या कर रहे हो? क्या कर रहे थे? मैं अभी उल्टा होने से बच गया। अबे यार सट, मेरी गड्डी क्या हो रहा है? नहीं, ड्रोन। अबे हाँ पता, ड्रोन हो गया। हम तो मत दिखाओ। अबे तो अबे यार, अबे क्या किया? क्या किया? ड्रोन। अबे हाँ, मैं 15 नंबर पे हूँ 16 में से। अबे नहीं, क्या किया? क्या कर जल्दी। अबे यार जल्दी, जल्दी, बहुत जल्दी कहूँगा। बहुत जल्दी मतलब बहुत जल्दी। अबे नहीं, ड्रोन तो चले गया। 11 यहाँ सेट। नहीं, let me try mine mini guns. Kill a different view, gain war for. मुझे ऐसा क्यों लगा मैं दुश्मन के सामने ही मुझे गाया गया है? रुक जा बोनी, का मुझे दे दे होनी। मैं चली। मैं इधर ही रहता हूँ। अबे नहीं, मेरी गड्डी, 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 मेरी गड्डी। किडो तेरे को गिरा दूंगा। मैं पागल नहीं, मैं पागल नहीं हूँ। ये किडो कहाँ भाग गई? अबे नहीं चाहिए, ये कार चाहिए, ये गड्डी चाहिए, ये गड्डी। हम दोनों मिलकर इस गड्डी को उठा। वो खोद के गया, उसको उठा के। अबे मैं क्यों गिरा? जल्दी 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 चढ़। ठीक है, तो मैं भी अपनी गड्डी को उठा देता हूँ। ये गया। अबे क्या कर रहा है? नहीं, ये मैं हूँ गौरी। रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा सर। मारो। मैं पागल दिखता हूँ, सब वो पागल समझ रहे होंगे जो भी खेल रहा और देख रहे हैं।
ठीक है, तो भी चलता हूँ। राइट नहीं, ठीक है। अच्छा, बाहर के करने का बटन मुझे याद नहीं था। अभी जल्दी, मैं तो दूर जा रहा हूँ, कोई और एरिया में चलते। अबे नहीं, ये दोस्तों मैं लाइव स्ट्रीम भी करूँगा तो आप देखिएगा। रुको, ये इधर हेलीकॉप्टर हो सकता है। ये जैसा मैंने सोचा था, हेलीकॉप्टर है। ठीक है, नहीं इधर तो बिल्कुल नहीं उतरना। अबे ये तो पानी है, पानी। मैं इधर उतरता हूँ, नहीं इधर इधर। अबे कहाँ? यस यस यस, उड़ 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 उड़। ठीक है, मुझे हेलीकॉप्टर इतनी अच्छे से उड़ाना नहीं आता। नहीं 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 नहीं, क्रैश लैंडिंग नहीं। अबे यार नहीं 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 नहीं। अबे यार नहीं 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 नहीं। अबे यार सेट, अब मुझे लगता है क्रैश लैंडिंग की करनी पड़ेगी। क्रैश लैंडिंग करना नहीं चाहता लेकिन करनी पड़ेगी। यहाँ हेलीकॉप्टर नहीं। अबे यार ये है क्या, क्या होना, यही है। My God. Even completed, yes. यस, हम कहाँ पे, हम कौन से नंबर पे? हम 3rd नंबर पे, फर्स्ट है जैसे नहीं। तो दोस्तों साथ के लिए इतना ही। ये था पेबैक 2 का पार्ट 1। तो 29 से 7 तक कोई वीडियो नहीं होगी। हमने आज बहुत मस्ती की। तो मिलते हैं पेबैक 2 के पार्ट 2 में। तब तक के लिए बाय बाय।